हेलो, वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। आर टुडे अगेन वी आर हियर टू लर्न समथिंग न्यू इन पाइथन। यस, इन्फॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस कोर्स इज गोइंग ऑन एंड डेफिनेटली वी विल लर्न दिस लैंग्वेज ड्यूरिंग दिस लॉकडाउन पीरियड। सो आई थिंक ऑल ऑफ यू रेडी टू अटेंड दिस क्लास। माई डियर स्टूडेंट्स, yesterday and day before yesterday, whatever we have learned, I think we should take some assessment for that. I will give you a small quiz later in day or 2 days, so that we can understand where we are and what we have learned. But today we are starting our new topic. Of Python. Yesterday we have discussed about the introduction. Okay, so we have discussed about the intro part and now we will discuss about some more. So in unit 2 you are having Python, basics of Python programming, Python interpreter. We have discussed interactive and script mode. Today we will discuss all this and the structure of a program, various components we will discuss, and rest of the things we will come to later. But the first paragraph will first point will cover today. Recapitulation. Yes, yesterday we have day before yesterday we have learned about the proprietary software and free and open source software. Python introduction I have given you, who has developed the Python and in which year Python came and what we can do with the Python, what are the various features of Python that we have discussed. Now Python features we have discussed, then after we have discussed about how to install Python, which version is available right now and how to install Python in mobile app. Can use the mobile app also. So many of his students are not having computer at home, so you can use the mobile so that you can write a program, you can do practice. And today's topics in basic of Python. In this session I will give you a brief overview of Python language, and after this session you must be able to understand the terminology, whatever we are using in Python and the working in Python, program components, what are the various components of a program, and because a program is made up of several things, so what are those things, and that is also known as terminology. And the printing in Python, learn how to print your name, how to print your address and the age, whatever value you want you can print. Now the program structure, at the end you will learn how to write a small program. Later we will develop larger program, but right now we will go through a very basic things. So hopefully you will learn and enjoy the session. Okay, should I start? So I am starting it now. I am starting it now from a PDF. I told you I have downloaded this PDF and then you have to use this. Yeah. Just a minute. आइए अब सीखते हैं कि पाइथन में काम कैसे करें। सबसे पहले हम बात करेंगे कि पाइथन में काम करने के लिए दो तरीके से पाइथन काम कर सकते। वर्किंग मोड्स इन पाइथन वी आर डिस्कसिंग है। पाइथन इंस्टॉलेशन वी कैन स्टार्ट वर्किंग इन टू वे। वन इज द इंटरैक्टिव मोड, इमीडिएट मोड कह रहे हैं इसको, और अनदर वन इज द स्क्रिप्ट मोड। जब आपको सिंगल लाइन कमांड देनी है और आपको आंसर चाहिए इमीडिएट, तब आप इंटरैक्टिव मोड का इस्तेमाल करते हैं। और जब आपको बंच ऑफ इंस्ट्रक्शंस एक साथ देनी है, तब सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस आपको एक साथ देनी है और आप वन टाइम में उन्हें एग्जीक्यूट कराना चाहते हैं,
उस केस में हम स्क्रिप्ट मोड का करेंगे। क्या मतलब है इसका, अब आगे और समझते हैं। चलिए, इंटरैक्टिव मोड समझ में आया। अगर वन इंस्ट्रक्शन एट ए टाइम देंगे तो वो दैट इज एंड कंप्यूटर विल आंसर यू, यू विल गिव वन इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर विल आंसर यू, अगेन यू विल गिव वन इंस्ट्रक्शन कंप्यूटर विल आंसर यू, दिस इज इंटरैक्टिव मोड। स्क्रिप्ट मोड मीन्स यू विल गिव अ सेट ऑफ कमांड्स टू कंप्यूटर एंड कंप्यूटर एग्जीक्यूट इट वन बाई वन एट द लेटर स्टेज वेन एवर यू विल एग्जीक्यूट दोज दैट स्क्रिप्ट। नाउ द अनदर थिंग, हाउ टू डू दिस, करें कैसे। सबसे पहले आप स्टार्ट में जाइएगा, स्टार्ट मेन्यू में विंडोज के, एंड देन ऑल प्रोग्राम्स, हियर यू विल गेट पाइथन 3.7। वी आर वर्किंग इन पाइथन 3.7, आई एम वर्किंग इन कंप्यूटर इन पाइथन 3.7। यू कैन वर्क इन एनी ओएस, एनी वर्जन मोर देन 3.6। देयर आर 3.8 वर्जन इज ऑल्सो अवेलेबल ऑन इंटरनेट, सो ऑफकोर्स यू विल डाउनलोड दैट, सो यू कैन वर्क ऑन दैट एंड देन क्लिक ऑन आइडियली। वैन यू क्लिक ऑन आइडियली यू विल सी अ विंडो, आई विल शो यू द विंडो, आई एम शोइंग यू द कर्नल, दिस विंडो यू विल गेट, ओके। एंड दिस इज नोन एज पाइथन शेल। ये जो एरिया है, ये जो आप सिंपल देख रहे, ये पाइथन शेल कहलाता है, पाइथन प्रॉम्प्ट कहलाता है। एंड दिस इज अ होल पाइथन शेल, दिस होल स्क्रीन इज पाइथन शेल एंड दिस इज पाइथन प्रॉम्प्ट। Now what we will do, we will type certain commands so that you can understand what is interactive mode. Suppose I have written print Nitin Aviral and I pressed enter, it shows me Nitin Aviral. Whatever work I assigned to this, I assigned to the compiler or interpreter, Python interpreter, the result has been shown immediately. Suppose I have written A is equal to, suppose I have written 78 plus 98, you will get the result. So this is interactive mode, this is interactive mode. Another mode is scripting mode. In scripting mode, what will happen? In scripting mode, you will write a program. Where to go? You just click on file, new file menu, and then there will be option called new file menu. You will get, it is not showing to you on the screen, so you will by some other way, okay, display it in different manner. चलिए अभी फिलहाल वापस इंटरैक्टिव मोड आपकी समझ में आ गया है। एज सून एज यू विल डू द स्क्रिप्टिंग मोड यू विल अंडरस्टैंड दैट ऑल्सो। तो इन स्क्रिप्ट मोड वी हैव टू राइट अ प्रोग्राम फाइल टू एंड देन यू विल फाइल इन हेयर अगेन यू कैन सी इंटरैक्टिव मोड वन कमांड एट ए टाइम पाइथन एक्सिक्यूट द गिवन कमांड एंड गिव द आउटपुट। मैं अभी आपको बताया दिस इज नोन एज आइडियली प्रॉम्प्ट एंड देन व्हेन यू टाइप 20 प्लस 30 डॉट 50, सो दिस इज इमीडिएट रिजल्ट हैज बीन गिवन बाय पाइथन, सो दिस इज इंटरैक्टिव मोड। नाउ टाइप कॉपीराइट, ये कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, इसको अभी हम आप प्रैक्टिस में करेंगे, आपको आ दी है, आप प्रैक्टिस में कर सकते हैं। प्रिंट 10 प्लस 20 30 प्रिंट कर दिया, 20 माइनस 10 10 प्रिंट कर दिया, आप डायरेक्ट भी दे सकते हैं, प्रिंट लिखने की ज़रूरत नहीं। इसके इंटरैक्टिव मोड में आप प्रिंट स्टेटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती, आप 10 प्लस 20 लिखेंगे यू विल गेट 30, 20
माइनस टेन, तो ये एक्सप्रेशन को सॉल्व करके रिजल्ट दे देगा। ठीक है, फॉर एग्जांपल आप करके देखिए, एक बार करके दिखा देते हैं आपको। ये देखिए, आप हमने यहाँ पर लिखा 20 प्लस 30, यू विल गेट रिजल्ट। ओके, सो एनीथिंग यू वांट 40 माइनस 20, यू विल गेट रिजल्ट। सो देयर इज नो नीड ऑफ गिविंग प्रिंटिंग कमांड इमीडिएटली, प्रिंटिंग कमांड द इंटरैक्टिव मोड, एज यू कैन द पाइथन इंटरप्रेटर सॉल्व द एक्सप्रेशन एंड गिव द रिजल्ट। क्लियर? नाउ द नेक्स्ट थिंग इज वर्किंग इन स्क्रिप्ट मोड। स्क्रिप्ट मोड मीन्स होता है द मल्टीपल कमांड्स कैन बी सेव्ड इन अ फाइल एज अ प्रोग्राम एंड देन वी कैन एग्जीक्यूट द एंटायर प्रोग्राम। हम क्या करते हैं, बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस को, जब हमें मान लीजिए कोई प्रोग्राम करना है, सम ऑफ टू नंबर्स, सम ऑफ टू नंबर्स के लिए हमें प्रोग्राम करना है, मल्टीपल इंस्ट्रक्शन, जैसे कौन से दो नंबर्स हैं जिनका सम करना है, उसे मांगना होगा, फिर उसकी प्रोसेसिंग करोगे, फिर आउटपुट दिखाओगे। यहाँ दो या तीन स्टेप्स हैं, इनपुट लेना, प्रोसेस करना, आउटपुट देना, सबको एक ही बंच में डालना है अगर, तो आपको क्या बनाना होगा, प्रोग्राम बनाना होगा, और प्रोग्राम बनाएंगे स्क्रिप्ट मोड। क्लियर? यू टाइप द पाइथन प्रोग्राम इन ए फाइल एंड देन यूज द इंटरप्रेटर टू एग्जीक्यूट द कंटेंट फ्रॉम द फाइल। वर्किंग इज इंटरैक्टिव मोड इज कन्वीनियंट फॉर बिगनर्स एंड फॉर टेस्टिंग स्मॉल पीस ऑफ कोड एज वी कैन टेस्ट देम इमीडिएटली, बट फॉर कोडिंग मोर देन फ्यू लाइन्स वी शुड ऑलवेज हैव टू राइट। तो हम स्क्रिप्टिंग मोड का इस्तेमाल थोड़ा सा बाद में करें, फिलहाल आप इंटरैक्टिव मोड पर ही फोकस करें। क्रिएटिंग यहाँ दिखाया है, क्रिएटिंग मोड कैसे करेंगे, फाइल में जाकर न्यू पर क्लिक करेंगे एंड देन यू विल टाइप प्रिंट हेलो वर्ल्ड, सो इट विल डिस्प्ले अ मैसेज। आपको पहले, उससे पहले लेकिन अपनी फाइल को सेव करना होगा। सेव करते समय आपकी फाइल का एक्सटेंशन क्या हो जाएगा, .py। एक्सटेंशन क्या होते हैं आपको आइडिया है? किसी भी फाइल के दो नेम होते हैं, दो नेम का मतलब नेम के दो पार्ट होते हैं, फाइल के नेम दो पार्ट होते हैं, एक प्राइमरी नेम और दूसरा एक्सटेंशन। प्राइमरी नेम फाइल का नाम है सैंपल और एक्सटेंशन नेम .doc। अब ये एक्सटेंशन नेम बताता क्या है, बताता है कि फाइल किस तरीके की है या किस तरीके के सॉफ्टवेयर से ओपन होगी। अब .doc है तो आपको समझ में आ गया होगा ये कैसी फाइल है, वर्ड या डॉक्यूमेंट फाइल है। .xls है तो आप समझ जाते हो ये कैसी फाइल है, एक्सेल की फाइल है। .bmp है तो ये पेंट ब्रश की फाइल है, तो बिटमैप प्रोग्राम है। ऐसे ही .py अगर लगा है तो समझ जाइए वो एक पाइथन, क्लियर है, पाइथन स्क्रिप्ट आप एग्जीक्यूट करा सकते हैं F5 कमांड से। F5 कमांड जब आप क्लिक करेंगे वो फाइल एग्जीक्यूट हो जाएगी। ये देखिए यहाँ पर हमने स्क्रीन पर दिखाया है, सबसे पहले आप फाइल मेन्यू में जाएंगे, अपने एडिटर में फाइल मेन्यू में जाएंगे, फिर तो न्यू विंडो में आपके पास ऐसी विंडो आ जाएगी, इसमें फाइल का कंटेंट आप लिखेंगे, a=10, b=20 या कुछ और भी लिख सकते हैं। फिलहाल अभी प्रैक्टिस करके आप यही लिखा, c=a+b, प्रिंट रिजल्ट c, क्या मतलब है, कैसे हो रहा है वो भी छोड़ दीजिए, फिलहाल सिर्फ इतना समझिए प्रोग्राम रन कैसे कराना है। ठीक है, अब यहाँ पर इस फाइल को सेव कर दीजिए। उन्होंने सेव किया किस नाम से किया है, python1 के नाम से सेव किया, यहाँ पता चल python1.py से ये फाइल सेव हो गई। और इसको रन कराने के लिए आपको F5 प्रेस करना होगा, जो अभी मैंने बताया, तब आपको रिजल्ट मिलेगा, रिजल्ट इज। क्लियर? इस तरीके से हम स्क्रिप्ट मोड में काम करेंगे। ये एनाकोंडा नेविगेटर यस्टरडे हमने डिस्कस किया था, या तो आप पाइथन वर्ल्ड आईडीएली ले, हम सी पाइथन करें, तो एनाकोंडा नेविगेटर ले सकते हैं, एनाकोंडा ले सकते हैं, पैकेज होता है ये, इसके अंदर बहुत सारी इनबिल्ट फैसिलिटीज और
ठीक है, जैसे स्पाइडर, स्पाइडर में आप लॉन्च करोगे तो आपको ऐसा जो है उसमें भी प्रोग्राम लिख सकते हैं। फिलहाल हम इस डिटेल में अभी नहीं जा रहे हैं। बाद आता है ये इसका इंटरनल, आप स्पाइडर में लिख रहे हैं प्रोग्राम और ये यहाँ लिखेंगे और यहाँ एक आउटपुट विंडो है आपकी और ये कोड विंडो। ठीक है, नेक्स्ट एनालाइजिंग स्क्रिप्ट एंड आउटपुट। पहला प्रोग्राम बनाना सिखाया है इन्होंने, माय फर्स्ट प्रोग्राम प्रिंट हेलो वर्ल्ड, एक ही लाइन का प्रोग्राम है। यही प्रोग्राम आप इंटरेक्टिव मोड में भी कर सकते थे क्योंकि ये सिंगल लाइनर है, और इसी को हमने प्रोग्राम मोड में भी किया है। इसके तो जब आप F5 प्रेस करेंगे तो आपको हेलो वर्ल्ड प्रिंट होकर मिल जाएगा। आप देख रहे हैं कि यहाँ पर इन्होंने एक और बात भी बताई है। क्या बताया है कि फर्स्ट लाइन जो है वो हैश सिंबल से स्टार्ट हो रही है। ये सिंबल पता है आप लोगों को कि हैश सिंबल होता है, हैश सिंबल से ये स्टार्ट हो रही है। इसका मतलब है कि एक कमेंट है, ये प्रोग्रामर के लिए लिखा गया है ना कि एग्जीक्यूशन। प्रोग्रामर इसे अपने पर्पज से लिखता है, कोई रिमार्क देने, कमेंट देने। और इसको आप नॉन एग्जीक्यूट स्टेटमेंट, क्या बोलेंगे, नॉन एग्जीक्यूट, मतलब आप सीधे सीधे ऐसे समझो तो इंटरप्रेटर इसको रीड, इंटरप्रेटर के का ये कमेंट्स जो है प्रोग्रामर के पर्पस से या यूजर के पर्पस से, ना कि जान सके इस प्रोग्राम का पर्पस। ठीक है, अंडरस्टैंडिंग प्रिंट स्टेट। अभी मैंने प्रिंटिंग की थोड़ी देर पहले भी बात की, सिंपल प्रिंट लिखते हैं आप और ब्रैकेट के अंदर डबल कोट्स के अंदर वो मैसेज टाइप कर देते हैं जो आपको प्रिंट करना है। हाँ, हमने लिखा है वेलकम टू पाइथन, तो इट विल प्रिंट वेलकम टू पाइथन। फिर लिखा है प्रिंट पाइथन रॉक्स, इट विल प्रिंट पाइथन रॉक्स। पाइथन में आप सिंगल कोट में लिखिए या डबल कोट्स में लिखिए, बहुत प्रॉब्लमेटिक नहीं है। ठीक है, यहाँ आप सिंगल कोट्स भी लगा सकते थे दोनों एंड पर और डबल कोट्स भी लगा सकते हैं कि एक्सेप्टेबल है। ठीक है, नाउ जैसे यहाँ देखिए एग्जांपल में दिखाया प्रिंट लुक केयरफुली, यहाँ सिंगल कोट लगाया, यहाँ डबल कोट लगाया, ये एरर दे देगा। लेकिन बोथ साइड पर यहाँ तो सिंगल कोट्स होगा और या बोथ साइड पर डबल कोट। ठीक पॉइंट्स रिमेंबर इन पाइथन 2.x प्रिंट इज ए स्टेटमेंट नॉट अ फंक्शन। ये ओल्डर वर्जन की बात कर रहे हैं, ओल्डर वर्जन में अगर किस तो अभी ओल्डर वर्जन आपको डाउनलोड करने को नहीं मिलेगा, वहाँ से ओरिजिनल साइट से वहाँ से आपको न्यू वर्जन मिल जाएगा। कर तो सकते हैं ओल्ड, हम ओल्ड वर्जन नहीं करेंगे, लेकिन यहाँ थोड़ा अंडरस्टैंडिंग के लिए बता दूं आपके कि प्रिंट स्टेटमेंट जो है, प्रिंट इज ए स्टेटमेंट नॉट अ फंक्शन इन पाइथन। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब आप अगर यहाँ समझाएं तो प्रिंट के आगे जो आप ब्रैकेट लगा रहे हैं आज के लिए 3. पाइथन 3.x वर्जन में आप प्रिंट के आगे ब्रैकेट लगाते हैं, पैरेंथेसिस, पता चलता है कि ये एक फंक्शन है ना कि स्टेटमेंट। पाइथन इज ए केस सेंसिटिव लैंग्वेज, हमने आपको बताया था। कैन यूज अप एरो एंड डाउन एरो, यस, आपके जो न्यूमेरिक कीपैड पर अप एरो डाउन एरो होते हैं, अगर आप पाइथन शेल पर उसको प्रेस करते हैं तो आपको प्रीवियस और प्रीवियस कमांड मिल जाएगी, ठीक है, और नेक्स्ट कमांड भी मिल जाएगी। नेक्स्ट का मतलब फ्यूचर कमांड, नेक्स्ट का मतलब अगर आपने दो तीन कमांड देखी तो आप डाउन से नेक्स्ट कमांड आ सकते। प्रिंट स्टेटमेंट इज रिक्वायर्ड ओनली वाइल वर्किंग विद स्क्रिप्ट मोड, अदरवाइज इन इंटरेक्टिव मोड वैल्यूज कैन बी प्रिंटेड विदाउट प्रिंट स्टेटमेंट। ये बात भी हमने अभी डिस्कस की थी, प्रिंट स्टेटमेंट की जरूरत स्क्रिप्ट मोड में पड़ती है। इंटरेक्टिव मोड में तो हमने देखा था कि अभी ऐसे ही हमने प्रिंट कर लिया था, 10-5 लिखा हमने और 20-10 लिखा, तब हमें आउटपुट 10 मिल गया था। और अगर हम प्रिंट 20-10 लिखते हैं तब भी हमें आउटपुट।
छोटी सी एक्सरसाइज है यहाँ पर। देखिए यहाँ पर व्हाट विल बी द आउटपुट ऑफ द फॉलोइंग कोड, दिस इज माय फर्स्ट प्रोग्राम सैंपल ऑफ बेसिक स्टेटमेंट प्रिंट वॉच आउट, प्रिंट जॉनी जॉनी यस पापा। प्रिंट जॉनी जॉनी यस पापा, प्रिंट नो पापा। अब इसमें ध्यान से देखें इनमें चारों में से कौन सा आउटपुट हो, कौन सा वाला जो है आउटपुट हो। यस सो हियर कम्स द पाइथन कैरेक्टर सेट। एज यू न्यू एवरी लैंग्वेज हैज सम काइंड ऑफ कैरेक्टर सेट, लाइक इन इंग्लिश देयर इज वर्ब, प्रोवर्ब, नाउन। द सिमिलर वे इन कंप्यूटर लैंग्वेज ऑल्सो देयर आर सम कैरेक्टर सेट, there are some predefined the characters which can be used in a language. The python language offers this character set. It is a set of valid characters that python can recognize. Character represent letters, digits or any other symbol. Yes, of course, python support unicode encoding standard. Now we understand what is Unicode. Unicode, as the name suggests, it's a universal code. In computer understand everything in the form of 0 and 1. 0 and 1 की form में computer आपका समझता है। तो अब क्या हुआ कि अगर मान लीजिए initially there was ISCII, ASCII code. American Standard Code for Information Interchange. These are some 256 characters, 0 से 255. तो ये कुछ 256 characters थे और इन characters को ही हमारा computer जो है अलग अलग तरीके convert करके समझता था। और world में बहुत सारी languages, सबके लिए English के हिसाब से तो ठीक है, English के हिसाब से they have made some American Standard Code, but for other languages like Gurmukhi, Telugu, Kannada, there are so many languages, not Indian language, even there are some foreign languages which are not encoded in computer that time. So to make some universal code so that computer can understand every language at most, Unicode has been developed. Unicode contains more number of characters as comparison to American Standard Code, where involve information. Where ASCII contains only 256 characters, Unicode contains more than 65,000 characters. And the list is increasing day by day. So these are the characters which Python supports: letters A to Z, capital A to capital Z, and small a to small z. Why they have written capital and small separately? Because Python is a case sensitive language. Now the new term came up, case sensitive. What is case sensitive? Means the Python recognizes small a and capital A differently. Both are different for it. Like Amit written in small language, small letters, and Amit written in capital letters are two different values for Python. Clear? So it's a very different nature of programming language. Some of the programming language are case sensitive. Like C++ is also a case sensitive language. Python is also a case sensitive language. Now you understood the meaning of case sensitiveness. Case sensitive means the letters, small letters and capital letters are nice differently treated. Digits 0 to 9. Of course, these are the digits which Python recognizes. Special symbols, space is supported, plus, minus, arithmetic operators are supported, tilde symbol hai ye,
This is the tilt symbol, and quotation, apostrophe, exclamation, at the rate, these are the symbols they have given. Okay, these are the brackets they have given here. They are all understood by Python. Some white space character, white space characters kya hote hain? White space characters are also known as non-printing characters. Non-printing means print na ho, ab aap space dete hain, kya wo print hota hai? आप एंटर देते हैं, एंटर की प्रेस करते हैं, क्या वो प्रिंट होता है? इसीलिए इन्हें वाइट स्पेस कैरेक्टर्स कहा जाता है। अदर कैरेक्टर्स, पाइथन कैन प्रोसेस ऑल ASCII एंड यूनिकोड एज ए पार्ट ऑफ डेटा और लिटर। डेटा के रूप में वो सभी लैंग्वेज को लगभग सपोर्ट कर, ठीक है। तो कैरेक्टर सेट समझ में आ गया कि व्हाट काइंड ऑफ कैरेक्टर्स कैन बी यूज्ड इन पाइथन। नाउ द नेक्स्ट इज Tokens, another important term. Token is the lexical unit, a small lexical unit of a program. तब जो program की smallest unit होती है, छोटा से छोटा component जिसे आप कह सकते हो, इसे आप token कहते हैं. In a passage of text, individual words and punctuation marks are called tokens, or the smallest unit in a program is known as tokens. This line specify very simply that the tokens are the smallest individual unit of a program. Now, what are tokens? Tokens are like keywords, identifiers, literals, operators, and punctuators. These are the tokens. Now we will discuss in detail about all these. First of all, keyword. Keywords, as the name suggests, these are some words which are reserved for the Python. Reserved means the Python interpreter understood their meaning, and it should not be used for any other purpose. The purpose of these words has already been defined in Python. So these are the reserved words. Keywords are the reserved words that have some special meaning for the Python. That's why not assign these keywords another word. Not assign another word to these keywords so that they can do the work assigned to them only. There should not be any kind of conflict. Okay. So every keyword assigned a specific word, and it can be used only for that purpose only. I think clear. So these reserved words list is given here, and while, or, if, except, these are the reserved words. And a list is given here. You can see the words. What are the reserved words? What keywords should be used? And what should not be used for any other purpose. So these reserved words are used by Python for some specific work. So that's why these are known as keywords. Okay. Another thing is identifier. What are identifier? As the name suggests, identify something. Name of a person, or name of a program, or name of a variable or constant or functions, the naam ho sakta hai. Are the names given to different parts of programs? Identifier are the names given to different part of a program, like variable, object, classes, functions, etc. Sabke bare mein detail mein abhi aage baat hogi. Dal aapko ye samajh mein aata hai ki identifier kya hote hain. Identifier are the name given to the different part of a program. Identifier के कुछ naming के कुछ rules होते हैं, वो rules हम रखते हैं. क्या आप अपना नाम ABC 123 तो नहीं रख सकते? ये naming के कुछ rules हैं. जैसे ही जो हम program में units बनाएंगे, smaller units बनाएंगे, उसका अपना कोई नाम जो हम रखेंगे
एक रूलिंग के थ्रू कुछ भी नहीं हो सकता, बट उस करते हैं वो चढ़ते हैं। जैसे इज एन आर्बिट्रेरी रॉन्ग लॉन्ग सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स एंड लेटर्स एंड डिजिट्स। कोई भी सीक्वेंस ऑफ कैरेक्टर्स हो सकते हैं, अल्फाबेट भी हो सकते हैं, नंबर भी, दोनों का मिक्स। सिर्फ नंबर्स नहीं, द फर्स्ट कैरेक्टर मस्ट बी लेटर और अंडरस्कोर, दिस इज द रीजन। पहला कैरेक्टर जो है हमेशा क्या होना चाहिए, अंडरस्कोर हो या तो, या फिर कोई लेटर मतलब अल्फाबेट। फर्स्ट कैरेक्टर मस्ट बी अ लेटर और अंडरस्कोर, कुड नॉट बी अ डिजिट। फॉर एग्जाम्पल, आई कैन नॉट राइट वन एक्स्ट्रा, बट आई कैन राइट एक्स्ट्रा वन। तो देर इज अ डिफरेंस बिटवीन द वन एक्स्ट्रा, देर इज डिजिट हैज बीन रिटन फर्स्ट, दैट्स वाई रॉन्ग। क्लियर? नाउ अपर एंड लोअर केसेस आर डिफरेंट, यस दैट आई टोल्ड यू, द केस सेंसिटिवनेस ऑफ पाइथन, बोथ अपर केस एंड लोअर केस लेटर्स आर ट्रीटेड डिफरेंटली। नाउ द डिजिट्स 0 to 9 आर अलाउड एक्सेप्ट फॉर फर्स्ट कैरेक्टर, दिस हैव डिस्कस्ड द सेकंड टाइम। इट मस्ट नॉट बी अ कीवर्ड, रिजर्व वर्ड में से कोई भी नाम नहीं देना है, नॉट बी एनी रिजर्व वर्ड। नो स्पेशल कैरेक्टर्स आर अलाउड अदर देन अंडर स्कोर, स्पेसेस अलाउड नहीं है, ब्लैंक स्पेस। जैसे अगर मैं लिखना चाहूँ रीड ओनली में रीड स्पेस ओनली नहीं लिख सकता, रीड और ओनली को मिलाकर ही लिख का अगर नेम के रूप में। अच्छा, इसकी क्या प्रैक्टिस दिखाऊं मैं आपको? ठीक है, मैं आपको इसका एक डेमो दिखाता हूँ। पाइथन पर चलते हैं, हम पाइथन में एक डेमो देख लेते हैं। वैसे ये आप कर सकते हो, लेकिन फिर भी मैं आपको पाइथन में एक डेमो दिखा देता हूँ। पाइथन डेमो अभी पाइथन डेमो आपको देखना है, मैं पाइथन का डेमो आपको दिखा रहा हूँ। देखिए, अब यहाँ हम नेम ऑफ आइडेंटिफायर लिखेंगे, पाइथन सेल है, इसके बारे में भी बात करेंगे। हमने लिखा है वेरिएबल का नेम ए इज इक्वल टू, अभी ये ठीक है। अब मैं लिखूँ 1 a इक्वल टू 56, विल गेट वैलिड सिंटैक्स बिकॉज द नेम ऑफ वेरिएबल रॉन्ग। आई हैव गिवन 1 a, द फर्स्ट कैरेक्टर कैन नॉट बी अल्फाबेट। इफ आई राइट 1 स्पेस ए इज इक्वल टू 56, पॉसिबल? या ए इज गॉट ए स्पेस इक्वल टू 56, वैलिड सिंटैक्स बिकॉज आई हैव गिवन ए स्पेस, स्पेसेस आर नॉट अलाउड। इफ आई राइट ए अंडर स्कोर बी, इफ आई राइट
अंडरस्कोर बी इक्वल टू 50, इट बी राइट और रॉन्ग बी राइट बिकॉज आई हैव रिटन अंडरस्कोर सो अंडरस्कोर इज राइट. सो दिस वाज द स्मॉल डेमो आई हैव गिवन अबाउट द आइडेंटिफायर टू यू एंड अगेन वी आर रीचिंग टू आवर आइकन पर जा रहे हैं. वापस हम अपने पाइथन जो हमारी पीटी चल रही है पर आ जाते हैं. तो आइडेंटिफायर के बारे में आपने पढ़ लिया. नेक्स्ट हम आते हैं आइडेंटिफायर के बाद आते हैं द फॉलोइंग आर सम ऑफ द वैलिड आइडेंटिफायर. कौन कौन से वैलिड आइडेंटिफायर हैं फॉलोइंग आर सम